अस्सलामुअलैकुम जी दोस्तों, ये जी मुल्तान जा रहा है सामान हमारा। ये देखिए, ये जी इंपोर्टेड फ्रायर है 6 लीटर वाला, ये मुल्तान जा रहा है। ये देखिए जी, ये मुल्तान जा रहा है, बिल्टी नंबर लग रहा है। पाकिस्तान में किसी भी शहर में हम आपको वीडियो लगाते हैं कि आपको चाहिए, बिल्टी नंबर के साथ आपको मिलेगा। फैसल मूवर है या कोई भी ट्रांसपोर्ट है, उससे आपका सामान पहुँच जाएगा। CF किचन सर लिख देते रहेगा मेरे पास, CF किचन, CFH किचन, ठीक है जी। ये CF किचन की हमारी तरफ से ये बिल्टी नंबर है, ये जा रहा है सामान। कॉन्टैक्ट नंबर 0321436869 और लोकेशन हमारी लाहौर है जी, लेकिन डिलीवरी का प्रोसीजर पूरे पाकिस्तान में है। जिस तरह पहले भेजते सेम उसी तरह ये सामान है। बहुत शुक्रिया।